तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग हमारे वीडियो में न्यू वीडियो में स्वागत है आपका। जस्ट मैंने फ्री फायर स्टार्ट किया गाइस। गाइस हम तो पुराने प्लेयर हैं, उतने पुराने प्लेयर नहीं है गाइस। लाइक करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, घंटी को ऑल पे प्रेस करना। गाइस जस्ट मैंने फ्री फायर स्टार्ट किया। गाइस हम अपनी एक ट्रिक द्वारा से आपका सामने का वीवेस के बंदे लाते हैं। रुको गेम को स्टार्ट करते हैं। गाइस सामने भी बंदे की टीम आ चुकी है। गाइस देखो अब क्या होता है। गाइस आप सोच रहे होंगे ये भाई मजाक कर रहे हैं। गाइस सामने भी वैसे बंदे आए हैं। गाइस अब देखो क्या होता है। गाइस गरीना ने एक न्यू अपडेट दिया है। गाइस देख सकते हो गाइस, ये चलो मिलते हैं। देखो क्या होता है। गाइस देखो यार, बंदे तो बहुत खतरनाक है। गाइस देखो क्या होता है। गाइस अब तो यहाँ पे उतरे हैं तो रैंक प्लस करके ही चलना है। गाइस फाइनली अपनी लूट हो चुकी है। गाइस फाइनली लूट हो चुकी है। गाइस अब बंदा भी कोई आएगा, टक्कर ले सकते हैं। गाइस लाइक सब्सक्राइब करते जाना दोस्त। जो बंदा लाइक सब्सक्राइब करके डन लिखेगा उसको दिया जाएगा 500 डायमंड का गिव वे। गाइस पार्टिसिपेट में आपका नंबर आता है तो आपको दिया जाएगा 500 डायमंड का गिव वे। जो पार्टिसिपेट में विनर होगा। पार्टिसिपेट ले लेना गाइस। जो नंबरशिप लेता है उसको 10 दिन तक लगातार दिया जाएगा 100 डायमंड। 100 डायमंड दिया जाएगा, 1000 डायमंड हो जाएगा गाइस उसका। जो हमारी नंबरशिप लेता है गाइस, चैनल पे नंबरशिप लेता है, जो चैनल सब्सक्राइब करता है उसके लिए एक नया ऑफर दिया गया है गाइस। पार्टिसिपेट कर सकते हो गाइस, नहीं तो कोई रूल नहीं कुछ है गाइस। आपको टूर्नामेंट भी खेलना है तो गाइस टूर्नामेंट हर हफ्ते होता है गाइस। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, चैनल पे वीडियो आ जाएगा टूर्नामेंट का। टूर्नामेंट का वीडियो आ जाएगा चैनल पे, जाके वीडियो देख लेना गाइस। जो सब्सक्राइब करे रहेगा उसी को वीडियो पहुंचेगा। तो गाइस कैसे हो आप लोग, लाइक सब्सक्राइब करते जाना। ओ भाई बंदा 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 गाइस कहाँ गया बंदा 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 यहीं पे था बंदा। गाइस वो लगता है ऊपर फिर चला गया बंदा। गाइस लगता है हमारे ऊपर है गाइस बंदा, देखते हैं। वहां से कवर लेके मार रहा है भाई। गाइस आप लोग जिसको भी नंबरशिप लेना है गाइस ले सकते हैं नंबरशिप। गाइस कोई रूल नहीं है, जो नंबरशिप लिया जाएगा उसको 10 दिन तक लगातार दिया जाएगा 100 डायमंड 4 कस्टम। 100 डायमंड के साथ 4 कस्टम मिलेगा। चलो कोई ना गाइस, लाइक सब्सक्राइब करते जाना, लाइक सब्सक्राइब करते जाना। हम दूसरे बार आ रहे हैं गाइस। जो बंदे लाइक सब्सक्राइब नहीं किए तो फटाक से लाइक सब्सक्राइब कर लेना। लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट कर देना 2 बार।
वीडियो पे कमेंट कर दोगे तो हमको भी खुशी हो जाएगी, भाई ने कमेंट किया है इसको मेंबरशिप लियो।